दोस्तों आज बहुत जल्दी हमारी ट्रेन की बोगी यहाँ से आने वाली है, देख रहे हो। मतलब इधर से आएगी, सिंगलदान से निकल चुका है और बहुत ही जल्दी यहाँ पे आने वाली है। और बहुत ही जल्दी हमारी न्यू वीडियो भी आने वाली है इस ट्रेन की बोगी की, तो उसमें सारी डिटेल मैं आपको बताऊँगा। तब तक अपने भाई को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर बढ़ाओ और जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब पूरा करो तो कि आपको इसकी हमारी जो ट्रेन आने वाली है उसकी नई वीडियो मिलते रहे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।